पब्लिक अटेंशन। घर क्या रहा है बंदा हेलमेट पे मोबाइल लगा के। हेलो अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल दी MMS व्लॉग। होप यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली फाइन। सो गाइस, आज बहुत दिनों के बाद में हम जो है फिर से एक पेट स्टोर पर जा रहे हैं, हिबा पेट्स वर्ल्ड, जो कि पहले भी हमने इसके बारे में वीडियो बनाई थी, इस शॉप के बारे में, इसके स्टॉक के बारे में। और अभी उनका कुछ न्यू स्टॉक आया है, तो इसीलिए जो है उन्होंने मुझे बुलाया है, तो वहीं पर जा रहा हूँ। कुछ न्यू स्टॉक आया है तो जाके देखेंगे और आपको भी दिखाएंगे वहाँ पे कौन सा स्टॉक आया है। आइए, आप लोग व्यूज़ तो बहुत अच्छे दे रहे हो, लेकिन यार लाइक और शेयर भी कर दो, क्योंकि जो है जितना लाइक और शेयर करेंगे उतना तुम्हारे भाई के चैनल को ग्रोथ मिलेगी, ठीक है। तो प्लीज़ मेरे चैनल पे जो है जो भी वीडियो आती है तो उसे शेयर भी करिए और लाइक ज़रूर करिए। अपने फ्रेंड्स फैमिलीज़ में बताइए कि भाई अपने भाई को न्यू वीडियो आई है तो ज़रूर देखें उसको। थैंक यू सो मच गाइस। लास्ट के 3-4 वीडियो पे माशाल्लाह बहुत ही अच्छा रिस्पांस आया है कि आई बटन में कि कौन सी वीडियोस मैंने डाला था, तो जो मेरी मोस्ट पॉपुलर वीडियो है तो वो जो है आपको आई बटन में मिल जाएगी। ऑलराइट गाइस, तो हम लोग पहुंच गए हैं वापस से हिबा पेट वर्ल्ड में, और एक बार फिर से हम स्वागत करेंगे अपने फुरकान भाई का। फुरकान भाई हेलो। और ये हमारे अन्ना है। मेरा नाम थॉमस है। हाँ, पेट लवर, आई एम रेगुलर कस्टमर ऑफ हिबा। रेगुलर कस्टमर ऑफ हिबा। तो आपको कैसा लगा यहाँ से, मतलब एक्सपीरियंस कैसा है आपका? जो यहाँ से पेट्स लेके जाता हो, कम रेट में है? रेट बेसिकली मॉडरेट है। हाँ, और जो भी बर्ड देते हैं, हाँ, अच्छा बर्ड देते हैं। अच्छा बर्ड है। हाँ। तो अभी आप कौन सा ये बर्ड लिए हो? ये तो कॉर्नियर है, पाइनएप्पल रेड फैक्टर। रेड फैक्टर, ओके फुल डांसिंग बेसिकली मेल। आई हैव अ फीमेल एट होम, ओके। तो ये ले जा रहा हूँ मेरा पेट वर्ल्ड में और एक्सपेंशन के लिए। एक्सपेंशन के लिए, ओके। तो आप इसको क्या मैटिंग के लिए लेके जा रहे हो या फिर? Basically, I have a soul. He needs a soulmate. I have a Soulmate. female at home. Okay. I'll be taking this to mate with them. ओके ओके ओके, थैंक यू सो मच थॉमस भाई, Thank you. नाइस टू मीट यू। ओके। हाँ फुरकान भाई, तो अभी क्या है अपने पास में न्यू स्टॉक में? Roberts है। ये तो वही अपने नॉर्मल कॉमन नंबर। Roberts है। ओके, तो इनका क्या प्राइस कोट कर रहे हो आप? इसका अभी तो थोड़ा डिमांड पे चल रहा है लोबर्ट, तो 250 रुपीज़ इसका कोटेशन है। 450 रुपीज़, ओके। तो पैर के लिए वो? हाँ, तो लोबर्ट्स ये अभी मार्केट में बहुत कम मिल रहा है। हमारे पास दिखने को मिल रहे हैं, बहुत सारे दुकान में आपको दिखने को भी नहीं मिलेंगे। दिखने को भी नहीं मिलेंगे बराबर। क्यों लेकिन ऐसा है, अभी स्टॉक क्यों दूसरी जगह पे कम है? बीच में क्या होता है, जो एक दुर्गा पूजा रहती है कोलकाता में करते हैं। हाँ, दुर्गा पूजा से पहले कोई भी स्टॉक बाहर नहीं निकलते वो, अच्छा। भी ब्रीडिंग करते हैं। तो इसमें क्या होता है, डिमांड का इंक्रीमेंट हो जाता है। डिमांड एक बार पैदा होने से रेट्स चढ़ जाते हैं। अभी ब्रीडिंग सीजन स्टार्ट हुआ है। हाँ, हाँ, इंशाअल्लाह और 1 महीना या 2 महीने में रेट्स कम होंगे, चांसेस हैं। हाँ फुरकान भाई, तो ये कौन सा है अपने पास में, आपने जो हाथ पे? नॉर्मल बचेज है। हाँ, हैंड टेम्ड है। हैंड टेम्ड है। हाँ, हैंड टेम्ड है। ओके, तो इनका क्या प्राइस कोट कर रहे हो आप? ये तो अनमोल रहते हैं, इनका कोई मोल नहीं रहता। हाँ, अगर से कोई आ जाएगा इसको लाइक करने वाला तो दे देंगे। अच्छा, डिपेंड करता है। डिपेंड करता है। बाकी इसका कलर बहुत माशाल्लाह है। तो मतलब कितना, अगर प्राइस कोई कोट करने के लिए आता है लेने के लिए, तो कितना हो जाता है प्राइस? सिंगल का हो जाता है 4 से 500 रुपीज़। 4 से 500 रुपीज़, ओके। तो कलर माशाल्लाह बहुत अच्छा है। तो नॉर्मल बचेज है। नॉर्मल बचीज है, बस इतना है क्या हैंड ट्रेंड है? हैंड ट्रेन है। हैंड ट्रेन ही तो मेन मेहनत लगती है उसकी। पिंचेस है इसके साथ। जैसे मेरा ये अटक गया है। तो इनका क्या प्राइस है? 350 रुपीज़ पेयर का आता है। 350 रुपीज़ पैर। तो क्या नाम है इनका? पिंचेस, ज़ेब्रा पिंचेस है। हाँ फुरकान भाई, तो इसका क्या प्राइस है, क्या नाम है इनका? अल्बिनो जावा है ये, जो रेड जो वाइट कलर के है उसको अल्बिनो जावा कहते हैं। अल्बिनो जावा। हाँ, जो बीच में बैठा है वो ग्रे जावा है। जो जाली पे लगा हुआ है उसको सिल्वर जावा कहते हैं। सिल्वर जावा, हाँ। ओके। जो यहाँ पे साइड में बैठा हुआ था उसको पान जावा कहते हैं। जो साइड में बैठा है। हाँ, हाँ, जोड़ा है वो। अच्छा, ये दोनों जोड़ा है क्या? दोनों जोड़ी है। अच्छा, तो इनका कितना प्राइस कोट कर रहे हो आप? उसका 1000 रुपीज़ का जोड़ी आता है। 1000 रुपीज़ का जोड़ी है, ओके। तो और कौन सा इसमें वैरायटी है, सब कवर किया है आपने? हाँ, इसमें पैलो लोबर्ट्स हैं। पैलो लोबर्ट्स, ओके। तो इनका क्या प्राइस कोट कर रहे हो आप सबका?
सबका अलग अलग प्राइस है या अलग सेम? अलग प्राइस रहता है। जैसे कि अल्बिनो जावा रह गया, अल्बिनो जावा का आपका 1300 से 1500 रुपीज़ तक का जोड़ी आता है। 1300 से 1500 तक का। ओके। ग्रे जावा बहुत सस्ता रहता है, इसमें 950 रुपीज़ का जोड़ी आता है। 950 रुपीज़ का जोड़ी। ओके, ग्रे जावा का। ग्रे जावा का ठीक है। उसमें 5 जावा है और सिल्वर जावा है, उसका भी 1200 तक लगभग आता है। 1200 तक का ना। ये अडल्ट लुटिनोस है, जैसे कि वहाँ पे आपने देखा वो यंग वंस है। अच्छा, ये वाले अडल्ट है। कितना इसका प्राइस है अडल्ट का? ये 3000 से 3500 रुपीज़ तक का जोड़ी आता है। 3000 से 3500 तक का। ओके, तो इनको क्या नाम बोलते हैं? लुटिनोस, लटीनो, अफ्रीकन लुटिनोस। अफ्रीकन लटीनो बर्ड्स। ओके, तो गाइज़ अगर आप लोगों को चाहिए, ये कुछ नया स्टॉक आया है, अडल्ट में लास्ट टाइम नहीं था, इस टाइम है, तो आप लोगों को चाहिए तो आप लोग जो है आके इसे परचेज़ कर सकते हो। ये आता है ग्रे कॉकटेल, हाँ हाँ, और उसके पीछे लुटिनो कॉकटेल। लटीनो कॉकटेल और ग्रे कॉकटेल है। हाँ, ठीक है, तो इनका क्या प्राइस कोट कर रहे हो? लुटिनो कॉकटेल का होता है 2200 रुपीज़। 2200 रुपीज़। हाँ, और ग्रे कॉकटेल का भी सेम प्राइस है, 2200। और ये जो वाइट में रखे हुए हैं, ये वाइट में जो है वो 2200 सेम प्राइस है सबका। 2200। लास्ट टाइम अपन ने देखे थे तो 2000 रुपीज़ और मतलब उससे भी कम था। इसलिए थोड़ा माल का थोड़ा डिमांड है अच्छा, सब जगह पे। हाँ हाँ। कहीं पे ये माल अवेलेबिलिटी नहीं है, इसीलिए थोड़ा रेट इंक्रीज हुआ है। हाँ फुरकन भाई, तो इसका कितना है? ये अपना जो लास्ट टाइम देखे थे वही है क्या ये? हाँ, वो तो सेल का नहीं है। हाँ। इसको फीमेल में। अच्छा, फीमेल से साथ में मैटिंग कर रहे हैं। ओके, और ये ऊपर कौन सा? ये तो सेल के लिए ना? हाँ, वो तो सेल की है। वो हाई फ्लायर्स है। वाइट में वाइट एज बहुत कम दिखने को मिलता है। हमारे पास मिल जाएगा। ओके। अच्छा, तो हमारे पास ज़्यादा रहती है वाइट में वाइट एज। कितना प्राइस हो जाता है इसका? इसका होता है 1200 रुपये जोड़ी। 1200 रुपये जोड़ी। मतलब हाई फ्लाइंग बोले तो वो जो उड़ी मारते रहते हैं, गुलाटी मारते हैं हवा में, हाँ वही है। ओके, और ये बाजू में कौन सा है? ये इंडियन पेंटल है, बहुत अच्छा ब्रीडिंग पेयर है। ब्रीडिंग पेयर है अभी ये? ओके, ये ब्रीडिंग पेयर है अभी। अच्छा, तो इसका कितना हो जाता है प्राइस? इसका होता है 3000 रुपये जोड़ी का होता है इसका। 3000 रुपये जोड़ी, मतलब ब्रीड कर सकते हैं इसको आराम से। अच्छा। इसमें यंग वंस मिल जाते हैं 1500 या 2000 रुपीज़ तक। अच्छा, अगर जो छोटे रहते हैं, मतलब ब्रीडिंग के लिए जो रेडी नहीं रहते। इसकी टेल बाकी बहुत मस्त है। हाँ, तो इसका कितना प्राइस फुरकन भाई? वो 3000 का जोड़ी आता है। 3000 का जोड़ी। अभी जैसे कि ये सिंगल पीस है तो इसका कितना हो जाएगा? 1500 रुपीज़। 1500 रुपीज़ सिंगल पीस है। ओके, तो अगर किसी को मैटिंग कराना है तो ये ब्रीडिंग के लिए ऑलमोस्ट पूरा रेडी है। पूरा रेडी है ये मेल। अगर चाहिए तो आप लोग जो है इसे ख़रीद के ब्रीड करा सकते हो। तो लाइन में ये भी बहुत अच्छा है। ब्राउन कास्मी कहते हैं इसको। कास्मी? क्या कहते हैं इसे? कास्मी। इसका जो शेड होता है इसको कास्मी कहते हैं। और इनका फ्लाइंग भी अच्छा रहता है, बहुत अच्छे से गुलाटी भी मारते हैं। ओह, अच्छा, ये जो इसका कलर है नेक पे। ओके, तो ये कलर की वजह से इसको कास्मी बोलते हैं क्या? कलर की वजह से कास्मी। कास्मी है ब्रीडिंग के लिए रेडी। ओके, कितना हो जाता है ये पैर का? इसका होता है 1500 रुपीज़ का जोड़ी। 1500 रुपीज़ का जोड़ी। अच्छी बात है। तो क्या मतलब जो भी प्राइस है ये सब नेगोशिएबल है? हाँ, नेगोशिएबल हो जाते हैं। और कुछ भी फिक्स प्राइस नहीं है। सब मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है। डिपेंड होता है। हाँ फुरकन भाई। सारे अच्छे एक्टिव बर्ड्स हैं। हाँ हाँ, क्वालिटी भी फर्स्ट क्लास है। फर्स्ट क्लास है। अगर से कोई लेके भी जाता है तो उनको हैप्पीली रख सकता है। अच्छा, कितना हो जाता है बर्ड्स इसका? को सब कुछ क्वारंटाइन करते हैं ताकि उनको कुछ बीमारी ना आए। वैक्सीन करते हैं उनको। वैक्सीन पूरा करके रखते हैं। वैक्सीन करके रखते हैं। ओके, तो कितना हो जाता है इनका प्राइस? उनका प्राइस होता है 2000 रुपये से 2500 तक जोड़ी येलो का। और ग्रीन वाला जो पीच फेस कहते हैं उनका 1500 से 2000 तक जोड़ी रहता है। 1500 से 2000 रुपीज़ तक जोड़ी है। जो है कुछ स्पेशल है, जैसे कि ये जो है अपने पास मील वर्म है, माइक्रो मील वर्म है। तो अगर जिस किसी को भी चाहिए तो वो जो है यहाँ पर आके ले सकते हैं। ये बहुत सारे एक्सोटिक पिंचेस के लिए फूड है ताकि बर्ड्स अच्छा न्यूट्रिशंस
मील खा सके और मजबूत रह सके। मतलब अच्छी बात है। तो मतलब इनके पास मील वर्म भी है, तो इसका कितना हो जाता है? मील वर्म्स का क्या प्राइस है? मील वर्म्स का होता है 1-2 रुपये का आता है। 1-2 रुपीज़ का? 1-2 रुपये का आता है। हाँ, मिनिमम 100 लेना पड़ता है। मिनिमम 100 लेना पड़ेगा, तो 200 रुपया हो जाएगा मतलब। 200 रुपया होता है। ओके, तो ये अच्छी बात है। अगर आएंगे तो फिर मतलब कम ज़्यादा तो हो ही जाता है ना? हाँ, डिपेंड होता है उनकी क्वांटिटी के ऊपर डिपेंड करेगा। ठीक है, 1000 ले रहे हैं तो हम लोग भी कुछ नेगोशिएट करके दे देंगे। नेगोशिएट करके देते हैं, ठीक है। और ये कुछ न्यू आया है, ये क्या है भाई फुरकान भाई? ये कैल्शियम है। हाँ हाँ, बर्ड्स इसको खाते हैं। कैल्शियम स्टोन बोलते हैं। इम्पोर्टेड है। इम्पोर्टेड है। कैल्शियम अगर से बर्ड्स को जाते रहा तो कुछ भी बीमार नहीं पड़ते बर्ड्स। अच्छा हेल्थ रहता है, दिखने में क्वालिटी। मतलब कितने बार देना चाहिए ये? मतलब अगर मंथली छोड़ देना है, लगाने के छोड़। अच्छा, अपने आप ही खाते रहते हो? एक पीस अगर से फिंचर्स स्मॉल वैरायटी को लगाया तो आराम से 3 महीना खाएगा ये। 3 महीना खाता है? अरे बाप, थोड़ा करके खाएगा। अच्छा, तो मतलब ये लगा के रखेंगे तो अच्छा रहता है बर्ड्स की हेल्थ के लिए? बड़े वाले बर्ड्स को लगाया। हाँ, 1 महीने में खत्म 1 महीने में ख़त्म कर देगा। कर देते हैं। तो अच्छी बात है। तो क्या प्राइस है इसका? इसका होता है एक का 60 रुपीज़। हाँ, और इसका 20 रुपीज़। 20 रुपीज़ का। ये होमर है। होमर, रेज होमर। ठीक है। तो इनका क्या प्राइस है? रेज होमर का प्राइस होता है, अगर से कोई क्लब मेंबर बेचना चाहता है तो उसका भाव होता है 10,000 से 15,000 रुपये का एक कबूतर। 10 से 15,000 का एक कबूतर? क्यों, ऐसे क्या खासियत है उसमें? होमर के एक खास बात जो है, ये रेस के लिए यूज़ करते हैं होमर। रेस के लिए? जैसे कि आपको 150 किलोमीटर हो गया, 200 किलोमीटर हो गया, 500 किलोमीटर हो गया। हाँ, कबूतर उड़ान जब लगता है तो रेस के साथ लगता है। चलो आपका एक 4 होमर लगा दिया, हमारा एक 4 कबूतर लगा दिया। 200 किलोमीटर से छोड़ा किसका पहला घर को आएगा वो देखते हैं। इसका क्लब ये है। हाँ, जैसे कर्नाटक में है KRPC, कर्नाटका रेसिंग पिजन क्लब। अच्छा, KRPC। हाँ, उसमें सारे मेंबर्स रहते हैं जो ब्रीड करते हैं, उनका एक लाइनेज बनाते हैं, पिजन्स का रेस छोड़ते हैं। अच्छा, ईयरली वंस खिलाते हैं रेस। इसका एक अलग हॉबी है। अच्छा, हॉबी है, मतलब कि ये उसके लिए खासियत है। हाँ, ये रेसिंग होमर है। रेसिंग मतलब रेसिंग होमर है? हाँ, रेसिंग। ओके, तो मतलब रेस करने के लिए ये जो है यूज़ होते हैं। ठीक है, अच्छी बात है। तो इनका कितना प्राइस हो जाता है? इसका हम लोग सेल कर रहे हैं 3,000 रुपये जोड़ी का, मगर अगर से कोई हॉबीस्ट आएगा लेने के लिए तो 15,000 रुपये भी इसको कम है। अच्छा, 15,000 रुपया भी दे के ले सकता है अगर जो हॉबीस्ट पर्सन है। आ गया। ओके, और ये काफ़ी क्वांटिटी में दिख रहे हैं। ये कौन से, मतलब नॉर्मल पिजन से ही है? ये कलर पिजन्स हैं। हाई फ्लाइंग मिक्स है, उसमें क्रॉस ब्रीड्स हैं। क्रॉस ब्रीड्स, ओके। तो इसमें से कोई भी लो सेम प्राइस ही रहता है? हाँ, 300 रुपये का एक दे देते हैं। 300 रुपये का एक, मतलब कोई भी ले सकते हैं अपन इसमें से। ओके, ये भी नीचे भी वही है। हाँ, मतलब अच्छी खासी क्वांटिटी में आया है गाइस। अगर आप लोगों को चाहिए ये क्वांटिटी में तो जो है आप लोग यहाँ से आके ले सकते हैं। इसका क्वांटिटी में प्राइस कितना हो जाता है अगर क्वांटिटी में लेना है तो? अगर से आदमी 50 कबूतर के ऊपर उठा रहा है तो 250 रुपये का एक कबूतर रहता है। 250 रुपये का एक कबूतर है। ओके, तो गाइस अगर आप लोगों को चाहिए तो जो है आप लोग यहाँ से आके ख़रीद सकते हो पिजन्स वगैरह। और यहाँ पे कुछ रैबिट्स भी आए हुए हैं। इस वीडियो में अपन पूरा का पूरा स्टॉक इनका कवर कर लेंगे। होते भी हैं क्यूट, लेकिन जब ब्रीड के टाइम पे काफ़ी गंदगी मचाते हैं, मैंने सुना। नहीं, वैसे इनको मेंटेन के ऊपर ज़्यादा है। आप कैसे मेंटेन करते हो वैसा होगा। मेंटेन के ऊपर जैसे कि आप देख सकते हो, हमारा तो कुछ भी गंदा नहीं है वहाँ पर। बराबर, सही। रैबिट्स हैं और रैबिट्स भी बहुत सारे क्लीन हैं। तो कितना हो जाता है ये रैबिट्स का? रैबिट्स का तो हम लोग बेचते हैं 600 रुपये में जोड़ी। 600 रुपये में जोड़ी। ओके, तो कितना हो जाता है उसका फाइनल, कितना होता है देने का? दूसरी जगह पे 1200 रुपये से लेके 1,500 रुपये तक सेलिंग करता है। हम लोग का तो रिजनेबल है, इसीलिए 600 रुपये में जोड़ी दे देते हैं। 600 रुपये जोड़ी दे देता है। चलो ठीक है, अच्छी बात है। तो इनका साइज़ मतलब एज क्या रहती है? मुझे थोड़ा रैबिट के बारे में बताइए। इनकी एज कितनी होती है? और फीडिंग के लिए क्या देना चाहिए इनको? 8 से 10 ईयर्स तक रैबिट जीते हैं। 8 से 10 ईयर्स तक का? 8 से 10 ईयर्स तक रैबिट जीते हैं। और साइज़ होगा करीबन एक 3 kgs या 4 kgs तक एक रैबिट जाता है। 3 से 4 kg तक का जाता है। अगर से इसमें रैबिट्स में लायन हेड ब्रीड अगर से आप पालोगे तो वो जाएगा एक 7 से 8 किलो तक जाएगा। 7 से 8 किलो तक का, ओके ठीक है, अच्छी बात है। तो ये मतलब जो आपने 600 बोला, ये पीस का है या पैर का है? पैर का 600 रुपीज़ है। ओके, तो इनके पास अभी जो है पर्शियन कैट भी आई है। ये कौन सा ब्रीड है? ये पंच फेस जैसा बोलते हैं? पंच फेस है। ओके, तो इसका क्या प्राइस है? हाँ, वो तो लग रही है।
एक टाइगर की बीसी है ये। इसका बाकी ये बहुत अच्छा है, हाँ सॉफ्ट है, फुल सॉफ्ट है यार। बहुत सॉफ्ट है। ओके, तो इसका कितना प्राइस कोट कर रहे हो आप? इसका 12,000 रुपीज़ का कॉस्ट। तो मेल है क्या फीमेल है? मेल है। मेल का 12,000, मेल का तो यूजुअली कम रहता है ना? मेल या फीमेल कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ बच्चा 60 डेज हो और क्यूट हो हाँ। तो 35,000 जिसको कम है। बाप रे, तो मतलब कि 12,000 इसका है। 12,000 रुपीज़ का है। डॉल फेस चलता है 6-7,000 रुपीज़ में मिल जाता है डॉल फेस। अच्छा, डॉल फेस का पंच फेस जल्दी नहीं मिलता। पंच फेस का भाव है 35,000 मार्केट वैल्यू है, अच्छा, और हम लोग 12,000 रुपीज़ में दे देते हैं। 12,000 रुपीज़ में बेचते हैं। ठीक है, अच्छी बात है। तो थोड़ा हाथ में मैं पकड़ सकता हूँ इसको? ये कैसा पकड़ते हैं इसको? फर्स्ट टाइम मैंने अपने हाथ में कैट पकड़ा हुआ है। गाइस देख सकते हो आप लोग, बहुत ही क्यूट है ये। तो अगर लेना है तो फाइनल कितना हो जाता है भाई इसका? क्योंकि अगर ये देख के कोई ना कोई इसको आके ज़रूर देखेगा, क्योंकि ये बहुत ही क्यूट है। राउंड फिगर कर देंगे। राउंड फिगर कर दोगे आप इसका? कितना मतलब 10,000 तक का? 10,000 रुपीज़ में कर देंगे। माशाल्लाह, बहुत अच्छी है। और है अपने पास में हाँ है। ख़ास तौर से मेरे को डिमांड आई है, कमेंट में भी पूछा गया है कि भाई पर्शियन कैट्स के बारे में बताओ। तो इसके लिए जो है मैं बोला कि पर्शियन कैट आज हाथ में लेके देखेंगे, बहुत क्यूट है। बाकी अगर पर्शियन कैट्स आएगी ना तो प्लीज़ मुझे कॉल करके बताइए कि पर्शियन कैट्स के बारे में। मुझे कमेंट भी आए हैं, जैसे कि एक मुजस्सिम भाई है, उनको आपका नंबर चाहिए था, तो आपका एक बार नंबर बता दीजिए। हाँ, कोई भी सब्सक्राइबर्स अगर से मुझको कॉल करना चाहें तो मेरा नंबर नोट कर सकते हैं। नोट कर लो भाई। 7899828161। अगर से मुश्किल हो रही तो हमारा दुकान का नाम मार लीजिए, हिबा पेट वर्ल्ड इंटरनेट में, तो आपको मेरा नंबर मिल जाएगा। नंबर मिल जाएगा, गूगल पे आपने कर दिया? क्योंकि रिसेंटली मैंने जो है देखा था कि मुझे नहीं मिल पा रहा। नंबर मिल जाएगा। हाँ, आपको दूसरा सोशल नेटवर्क से भी नंबर आपको मिल जाएगा। नंबर मिल जाएगा। ओके, अच्छी बात है। तो गाइस अगर आप लोगों को चाहिए होगा तो आप लोग जो है यहाँ पर आके जो है परचेस कर सकते हैं। न्यू स्टॉक आया है, पर्शियन कैट्स इनके पास में आती रहती है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। आई विल कैच यू इन माय नेक्स्ट वीडियो। टिल दैट टाइम, राइट सेफ, बी सेफ, रिस्पेक्ट योर मदर, रिस्पेक्ट योर फैमिली, एज ऑलवेज। अल्लाह हाफिज़। चलो, फुरकान भाई है। फुरकान भाई आप अपना नंबर बता दो तो क्या आपको डायरेक्टली जो है आपको कस्टमर आके बात कर सके। नंबर बताइए आपका। ठीक है, आप मेरा नंबर नोट कर सकते हैं। जी बोलिए। मेरा नंबर है 7899828161। ठीक है। अगर से कोई सब्सक्राइबर मेरा नंबर जानने में मुश्किल हो रही है तो हमारा दुकान का नाम इंटरनेट में मार सकते हैं, जैसे कि हिबा पेट वर्ल्ड, आपको मेरा नंबर मिल जाएगा। हिबा पेट वर्ल्ड तो जो है गूगल पे आप लोग सर्च कर सकते हैं, या तो फिर मैं इनका नंबर जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, आप लोग जो है वहाँ से भी देख सकते हैं। ठीक है, तो अभी के इस वीडियो में इतना ही। इनका जो भी स्टॉक था वो मैंने कवर कर लिया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई विल कैच यू इन माय नेक्स्ट व्लॉग। टिल दैट टाइम, राइट सेफ, बी सेफ, रिस्पेक्ट योर मदर, रिस्पेक्ट योर फैमिली, एज ऑलवेज। अल्लाह हाफिज़।